पीछे बेबी पिंक का। मुस्फिरा वो पिंक है, बेबी पिंक है और पर्पल है और वाइट कलर। बेबी पिंक नहीं है, लाइट बेबी पिंक होता है। कौन सा? ये वाला बेबी पिंक होता है। हाँ तो ये है तो सही, ये पिंक ही है। पापा आपको फोन गिरा। मोबाइल गीला हो गया तो ये पिंक है बेटा। पिंक पर्पल और वाइट है। बेबी पिंक क्या होता है? मेरा ब्लू है। अच्छा मैं समझी अब। क्या? गर्ल्स का पिंक होता है। आपको याद नहीं छोटे में गर्ल्स की पिंक कॉटन कैंडी थी और ब्लू बॉयज की है ना। हाँ अब आपको समझ आई। मुझे पता चला ये पिंक है। हाँ। गर्ल्स की और वो साता बॉयज का ब्लू। ब्लू है, पता लग गया हमें। ओके, अल्लाह हाफिज़।